एसीएल सर्जरी हो गई, उसके बाद आपकी ना पटेला अटक रही है ऊपर वाली बोन। जब आप पाँव सीधा कर रहे हो तो एक कट से अटक के फिर सीधी हो रही है। ये क्यों अटक रही है? ये इसलिए अटक रही है बेटा क्योंकि हमारी एक तो एसीएल टूट गया, उसके बाद एक सर्जरी हुई, दो सर्जरी हुई, आप भी जानते हो आपकी मसल्स वीक पड़ गई। तो एक पर्टिकुलर मसल होती है वीएमओ, वास्टस मीडियलिस ऑब्लिकस, जो हमारे नी में मीडियल की तरफ होता है। उसका काम होता है पटेला को उठा के रखना। वो मसल बहुत वीक हो गई क्योंकि आपकी दो सर्जरी हुई। अगर आप अपने रिहेबिलिटेशन में हमने वीएमओ इनकॉर्पोरेट नहीं की, हम क्वाड्रिसेप्स ट्रेन करते रहे, हम हैमस्ट्रिंग करते रहे, पर हमने वीएमओ को ट्रेनिंग इतनी ढंग से नहीं करी, तो क्या होता है, ये पटेला नीचे टकराता तो अटकता है, कट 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 कट। तो ये जो कट कट की आवाज़ होती है, जो पटेला टकराता है एसीएल सर्जरी के बाद, वो इससे टकराता है क्योंकि हमारी वीएमओ वीक पड़ गई थी और हमने उसको मजबूत नहीं करी। तो इसके अंदर क्या किया जाता है, एक तो आपको वीएमओ एक्सरसाइज कराएंगे हम लोग, वीएमओ एक्सरसाइज कराएंगे तो धीरे धीरे अपलिफ्ट होगी। पर वीएमओ एक्सरसाइज कराते हैं ना तो भी पटेला नीचे टकराता है और घिसने के चांसेस ज्यादा होते हैं। तो वीएमओ एक्सरसाइज एक स्लीव के साथ कराई जाती है। जीनू मेडी करके स्लीव है, मेड इन जर्मनी देंगे। उसके अंदर है ना सिलिकॉन का रिंग रहता है, सिलिकॉन का रिंग आपके पटेला को उठा के रखेगा और फिर हम वीएमओ एक्सरसाइज आपको ट्रेनिंग कराएंगे ताकि आपका एक्सरसाइज करते समय जो डैमेज है ना वो ना हो। ये रिहैब का पार्ट है, रिहैब कराएंगे तो अटकना शायद बंद हो जाए। दूसरा अटकने का रीजन क्या रहता है, कई बार यहाँ पर प्लाइकाज बन जाती है, सर्जरी करते हैं ना तो यहाँ पर प्लाइकाज बन जाती है। तो अगर वैसी कोई प्लाइका बनी होगी तो वो मैं रिमूव कर दूंगा सर। तो वो इसलिए भी हो सकता है ना बेटा क्योंकि तुम्हें ना हो सकता है हमको वीएमओ, क्वाड्रिसेप्स, हैमस्ट्रिंग तीनों हमेशा अच्छी रखनी है। अगर आप दो में ही फोकस कर रहे हो तो वीएमओ आपकी स्ट्रांग है पर आपकी क्वाड्रिसेप्स उससे भी ज्यादा स्ट्रांग हो गई। क्वाड्रिसेप्स इसको दबाएगी, वीएमओ इसको उठाएगी, तो दोनों का बैलेंस जरूरी है। अगर आपने वीएमओ की ट्रेनिंग अपने गेम में इनकॉर्पोरेट नहीं कर रखा और सिर्फ क्वाड्रिसेप्स कर रहे हो, अब क्वाड्रिसेप्स में कौन कौन सी एक्सरसाइज आती है, सो लंजेस क्वाड्रिसेप्स में आते हैं, स्क्वाट्स क्वाड्रिसेप्स में आते हैं, वीएमओ में कौन से आते हैं, सेम होता है। अगर तू लंजेस थोड़ा साइड बाय साइड करने लग जाएगा तो वीएमओ एक्टिवेट हो जाएगी। अगर आप स्क्वाट्स कर रहे हो और आपने थेराबैंड लगा लिया थाई पे तो वीएमओ एक्टिवेट हो जाएगी। आपने बॉल लगा ली बीच में घुटने में दबा के तो वीएमओ एक्टिवेट हो जाएगी। आप लेग एक्सटेंशन कर रहे हो तो क्वाड्रिसेप्स है। अगर आपने पैर को बाहर की तरफ रोटेट करके, एक्सटेंड रोटेट करके, ऐसे ऐसे बाहर की तरफ रोटेट करके सिर्फ 30 डिग्री तक एक्सटेंशन किया, ये वीएमओ है। तो वीएमओ और क्वाड्रिसेप्स में कोई ज्यादा फर्क नहीं है, बस हमें क्वाड्रिसेप्स की एक्सरसाइज को थोड़ा मॉडिफाई करना पड़ता है ताकि हमारे वीएमओ के फाइबर्स भी एक्टिवेटेड रहे, मजबूत करें। ऑर्थो स्पोर्ट, इंजरी के साथ भी, इंजरी के बाद भी।